बॉलीवुड डेस्क कैरेक्टर की स्किन में जाने के लिए बॉलीवुड कलाकार इन दिनों काफी मेहनत कर रहे हैं। इस मामले में उन्हें सही सुविधा देने में मेकर्स भी कोई कोताही नहीं बरत रहे हैं, खासतौर पर स्पोर्ट्स बायोपिक फिल्मों के मामले में कलाकारों को असल खिलाड़ियों से ट्रेनिंग तक मिल रही है। सुनने में आया है कि वेब शो मिर्जापुर के दूसरे पार्ट में बॉडी बनाने के लिए एक्टर अली फजल ओलंपिक चैंपियन और महान तैराक माइकल फेल्प्स से ट्रेनिंग लेंगे। फिलहाल अली तुर्की में हैं और इस वीकेंड इंडिया लौट आएंगे। यहाँ दिल्ली में उनका माइकल फेल्प्स के साथ एक ट्रेनिंग सेशन रखा जाएगा। इस सेशन को अली के पसंदीदा ट्रेनर मुस्तफा अहमद ने लाइन अप किया है। अली इस सेशन में फेल्प्स से फिटनेस और बॉडी बनाने के टिप्स लेंगे। इस ट्रेनिंग सेशन के बारे में अली कहते हैं, यह सब हमारे ट्रेनर मुस्तफा की वजह से हो रहा है। उन्होंने जब मुझे बताया कि इंडिया में ट्रेनिंग का एक सेशन माइकल फेल्प्स के साथ हो रहा है तो मेरे लिए यह खुशी से फूले न समाने वाली बात थी। उनके साथ ट्रेनिंग करना सच में इनक्रेडिबल और इंस्पिरेशनल रहने वाला है। माइकल की फिटनेस रिजीम तो खैर फॉलो करना बहुत मुश्किल होगा, मगर उनसे मिलने वाली वर्कआउट ट्रेनिंग को मैं जरूर जारी रखने की पूरी कोशिश करूंगा। अली को पिछले साल रिलीज हुए इस शो में अपने कैरेक्टर से काफी पॉपुलैरिटी मिली थी। उसके लिए उन्होंने काफी वेट भी गेन किया था, पर हाल में उन्होंने मिलन टॉकीज के लिए वजन काफी कम कर लिया है। अली के अलावा और भी कई कलाकार हैं जो इन दिनों प्रोफेशनल से ट्रेनिंग ले रहे हैं। जानिए उनके बारे में। ऋचा चड्ढा इन दिनों अश्विनी अय्यर तिवारी की फिल्म पंगा की शूटिंग में जुटी हैं। इसमें वो कबड्डी प्लेयर के रोल में हैं और इसके लिए वे मुंबई में असल कबड्डी प्लेयर्स से ट्रेनिंग ले रही है। वो फिल्म का एक शेड्यूल खत्म कर चुकी हैं। दूसरे शेड्यूल में कबड्डी के ढेर सारे सीक्वेंस शूट होने हैं। इस तरह की ट्रेनिंग अनिल कपूर के बेटे हर्षवर्धन कपूर भी लेने वाले हैं। वो गोल्ड मेडलिस्ट ओलंपियन और निशानेबाज अभिनव बिंद्रा की बायोपिक कर रहे हैं। चर्चा है कि इसके लिए खुद अभिनव की टीम उन्हें ट्रेनिंग देगी। कबीर खान की अपकमिंग फिल्म 83 के लिए रणवीर सिंह को खुद क्रिकेटर कपिल देव ट्रेनिंग देंगे। इतना ही नहीं, इस फिल्म के तो कई कलाकारों को 83 वर्ल्ड कप में हिस्सा लेने वाली टीम के प्लेयर्स ट्रेनिंग देंगे। इससे पहले धोनी बायोपिक में सुशांत सिंह राजपूत को खुद महेंद्र सिंह धोनी ने ट्रेन